Good morning, and I am here again for the session on group discussion. In group discussion, as the name says, it is the topic is discussed by group of people. In this, I will be having more of the interactive session. And in this session, I am going to discuss about group discussion, what we mean by it, how much time, how many members are there like this. Then, what do panelists assess in group discussion? Now, say group is of 10 to 15 and then they are asked to discuss any given problem, any given topic. Then, one among you may lead. I'm saying may lead. So we will, if you are a leader, if you are leading the group, then what type of things you take care? Then next, we will be discussing if you are participating. Actually, leader is one only. All others are participating there as a member. So as a member, what is your role there? Then you have to observe. It may be appearing in interview, it may be a group discussion. Certain sitting posture is required. So what type of posture you should observe, that we will be discussing. Now, it's not an informal type of situation. It's a formal situation. So how you should dress up, both how boys and girls dress up, that also will be discussed. We will be having certain GD tips regarding how you initiate, how you enter in the body of the group discussion, and how you finally summarize or conclude group discussion. There are certain nature of topics for GD which students can prepare themselves for in advance, I would say, but there may not be all the three topics which can be prepared, or some knowledge can be there for those topics. I will come to those one by one. So just a word about what we mean by group discussion. Now, group discussion, I would say it may not form part of all types of job selection procedures. In certain areas, say some of the companies, they just go for technical test for the interview, and that's it. Resume, of course, it's there, that reaches in advance. Group discussion, some of the companies are of course taking it. So, and moreover, off the campus also, it will help you in appearing. So we will, whether it is a part or not, because for any industry it can be a part of the recruitment. So we will be discussing about this. Group discussion, it's a communication, as you know, and interaction in a group. The panelists, they give you a topic. It may be skill, issue, problem, anything can be there that is given to the group for discussion. And there can be 8 to 10 candidates who can be there in the group. And again, I am saying the group can be leaderless group. It can be with leader. They may nominate a leader. They may not nominate a leader. When the panelists don't nominate any leader, then you have to select yourself. And there are instances where no leader is there and still discussion goes on. One person at the end may take the lead to summarize the discussion. So both types of group discussions can be there. So specific situation is given to analyze. Generally, they give 20 minutes, but they can give depending upon how many students are there for group discussion. They may give less time also. They may little bit increase the size of the group also, means instead of 8 to 10, they may go up to 12 candidates also. And instead of 20 minutes, they may go up to 15 minutes also. And they can also go for the 30 minutes also. It all depends on the individual companies. I will just discussing everything because it doesn't
matter how much time is there or how many candidates are there. Matters is how you present yourself in the group discussion. Now, I would like to know from you what you think, what panelists assess in group discussion. Industry ko chahiye hai, they want their students are able to work in teams because number of work in the industry are which require teamwork. So they will like to assess whether you are a person, you are a staff with who can yell with others and work in teams or not. Then they, very rightly said by you, they will like to see your communication skills, your interpersonal skills. Let me just here make clear the meaning of interpersonal skills means how you work with, where you don't have the colleagues, you are not yet working, work with your peers, how you react to your peers, that is actually interpersonal skills. Then persuasive skills, how you persuade your ideas, convince others, your reasoning ability. I think this, for this also one of you have said about the clarity of thought and its presentation, rightly said by you, rightly spotted by you. Another is the leadership skill, initiative. Then your assertiveness, your confidence, of course. These skills they try to assess in the group discussion. Now, say you are a leader from North India Engineering Technology. One of the students mentioned that leadership skills. Can I hear again from that student? Will you better come out with, if say you are leading a discussion, what type of things you will take care if you are a leader, if you want to lead the group? I know so many centers have joined and about more than 500 students are participating. Anybody who feels that he or she can lead the group, I will like to hear, if you want to lead the group broadly, what type of things you will take care while leading the group discussion. Is my question clear? Yes, ma'am. हाँ जी, तो बताइएगा अगर आप लीड करना चाहते हैं ग्रुप डिस्कशन को तो किस एस्पेक्ट को आप तवज्जो देंगे, किन चीजों का आप ध्यान रखेंगे व्हेन यू आर लीडिंग ए ग्रुप. Anybody from any center? I first restricted to what who suggested for leadership. Now my question is open to everybody, to all students. I wish, I hope, out of 500 students, some students must react to this. How? They must be having leadership skill among them. So how you would lead the group? जो भी बताने आएगा, please I request you that you come first, tell your name and then tell name and your center name. Hello. Hello. Yes, please. Ma'am. Hello. हाँ जी. मैडम आपकी आवाज माइक कोई दूसरा कौन सा इनका माइक चल रहा है? आप बोलो. आपकी डिस्टर्बेंस है मैडम. हेलो. हाँ जी. हेलो मैम. This is HR ITM. HR ITM, yes, please. My opinion is that if I'm a leader, then everyone should get the equal chance of putting their opinion and thoughts. Very good. Equal chance. That is very good. आप अपना माइक स्विच ऑफ कर दीजिए so that others can participate. हाँ जी. Hello. Northern India Engineering College. आप क्या यहाँ से कोई बोलना चाह रही हैं?
doing? Madam, hold the line, please. Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Ma'am, I am from City College. My name is Kesh. Mary, aap se ek request hai. मैं बोल आप मेरी सबसे रिक्वेस्ट है सभी सेंटर्स अपने माइक बंद रखेंगे जब तक वो क्वेश्चन का आंसर वहां से नहीं आ रहा. जब आप सारे माइक इकट्ठे कर लेते हैं, सारे इकट्ठे बोलते हैं, तो यहाँ कुछ सुनाई नहीं देता. ओनली डिस्टर्बेंस रीचेस इन दी स्टूडियो. सो मैं जिस सेंटर का नाम बोलूंगी सिर्फ वहीं से आएगा. आई विल गिव चांस टू ऑल द सेंटर्स. सो लेट मी फर्स्ट ऑफ ऑल हियर फ्रॉम सीसीईटी चंडीगढ़. कौन सा सेंटर है ये कौन है? हाँ जी, नॉर्दर्न इंडिया. हाँ जी, बोलिए. आए कोई सामने आएंगे? हाँ जी बेटे, इज एनीबॉडी कमिंग? गवर्नमेंट रोड पॉलिटेक्निक कॉलेज वहां से है. ये वाला जीपी रोहतक. हाँ जी, कोई बताएंगे? जीपी रोहतक. हाँ जी मैडम, आप किसी स्टूडेंट को आगे ले आए, वो स्टूडेंट कंट्रीब्यूट कर सकता है. आ रही है मैम, एक स्टूडेंट आ रही है हमारी. हाँ जी ठीक है जी. नो आइडिया विद यू. You don't want to lead, बेटे? चलो बाप. मैम प्लीज आप हिंदी में थोड़ा डिस्कस करें, हमारे स्टूडेंट का रूरल बैकग्राउंड से. हाँ जी हाँ जी, हम मैं तभी बोल रही थी, मैं ज्यादा हिंदी में बात कर सकती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है. हाँ जी बेटे, आप बताएं, अगर आप लीड कर रहे हैं, लीड करना चाहते हैं ग्रुप डिस्कशन को, तो किन चीजों का आप ध्यान रखेंगे, क्या करोगे जिससे आपकी लीडरशिप स्किल बाहर आए? जैसे एक सेंटर से मुझे बहुत अच्छा जवाब आया, ही विल गिव इक्वल चांस टू एवरीबॉडी, दैट्स अ गुड थिंग. मैम ये बता दो, मैम सबको साथ लेके चलेंगे, कुछ बोलो सबको साथ में लेके चलेंगे. ओके थैंक यू. सो एनी अदर सेंटर? थैंक यू बेटे. एनी अदर सेंटर विशेस टू रिस्पॉन्ड टू दिस क्वेश्चन? हेलो. हाँ जी बोलिएगा. बोलिए. आई एम मनीष कुमार फ्रॉम सीपीसी कड़ुआ. हां जी. आई वांट टू, इफ आई लीड द डिस्कशन फर्स्ट आई वुड बी प्रिपेयर्ड दैट व्हाट वी इज गोइंग टू डिस्कस. ओके गुड. यू शुड फर्स्ट बी प्रिपेयर्ड. यस यू आर प्रिपेयर्ड देन. ओके व्हाट एल्स? Then we should know that what the discussion is going to be held. Okay. Thank you, Madam. Thank you, Manish. From any other center? Ma'am, we are from HMRIT Delhi. Hello. Yes. Ma'am, we are from HMRIT Delhi. Haan ji. And what I think is that there's a difference between being a dominant and being a leader. Okay. And there is no competition for comparing how you can yield. It should be about how you can carry the topic forward and conclude something out of the discussion. Very good. So you will avoid dominating the group, if I have clearly understood what you said. And you will take everybody with you and finally conclude this thing as a leader. Let me just summarize what you said and we go. First of all, as a group leader, you greet the members. You say, okay, well, friends, whatsoever is the time, morning or evening, accordingly address them. After greeting them, you can allow members to select their own seats. Because the GD will start from the scratch. बिल्कुल एक नीचे से लेकर शुरू करेंगे जीडी. तो आप यू अलाउ देम टू टेक देयर सीट्स, देन यू आर टू इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, बिकॉज व्हेन द कंपनी कम्स इन द फॉर द कैंपस इंटरव्यू, इट मे हैपन दैट डिफरेंट स्टूडेंट्स से दे हैव पास द फर्स्ट कट ऑफ पॉइंट फॉर से द रिटन टेस्ट और लाइक दैट.
So when you have reached in the group discussion, there may be some students which are from the different disciplines. So they, some of the students may not be knowing you. So it's better you introduce yourself. I am so and so in with this discipline, like this. Then you can request all the members of the group to introduce themselves. Then you are to state purpose of discussion. Remember one thing, आपको जो discussion का topic है वो ये नहीं कि आपको दो दिन पहले पता चल गया है and you are preparing. Depending upon the company, they may give you 5 minutes to 10 minutes for preparing for your that. And in that 5-7 minutes, you are to means think of how you can go for that discussion. Naturally, if you want to lead the group, तो आप देखेंगे कि किस तरह से लीड करना है. ये अगर इस टॉपिक पे डिस्कशन है तो इसका ब्रेकअप कैसे करना है. मान लो वो कहते हैं कि इस टॉपिक को आपने 15 मिनट्स के लिए डिस्कस करना है. देन यू आर टू सी कि ओके, मान लो इस चीज की तो डेफिनेशन ही नहीं क्लियर है. हाँ, मान लो कहीं पे वर्ड आ गया प्राइवेटाइजेशन. आप कहते हैं लेट मी क्लियर फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट वी मीन बाय प्राइवेटाइजेशन इन दिस सिचुएशन. तो हम पहले 2 मिनट इस पे लगाएंगे, then on 5-7 minutes on this, and finally we are going to conclude. So ye jo expectations hai, that leader has to take care. Invite. Hello. Hanji. Hello ma'am. Hanji, Hanji. I am from CBC. Hanji. Hanji. Group, agar main team ka member hu to sabse pehle main understanding rakhunga. Hamare jo team mein jo kaam kar rahe hain to hamare beech understanding hona bahut zaruri hota hai. बिल्कुल बिल्कुल ठीक है. पर आप हो सकता है ग्रुप डिस्कशन के वक्त सबको अंडरस्टैंड ना कर पाए. हो सकता है कोई आपके जानने वाले हों वहां पे, हो सकता है जानने वाले ना हों. और अभी मैं बेटे, आपने पॉइंट बहुत अच्छा रेज किया है, पर जरूरी नहीं कि आपको लोग जानते होंगे. आप सब फ्रेंड मतलब समझते होंगे, क्योंकि देयर कैन बी आपके इंस्टीट्यूशन में इतने स्टूडेंट्स हैं. हो सकता है जो उसमें उस स्क्रीनिंग के बाद वहां पहुंचते हैं, हो सकता है वहां सारे ही नए हों. एंड एट टाइम्स इवन कंपनी मेक सम हिट्रोजीनियस ग्रुप्स. पर अगर आप जानते हैं, कुछ समझते हैं, तो आप थोड़ा और भी उसका साथ लेके चलते हैं. एज ए मेंबर आप क्या करेंगे, मैं इसके बाद लीडिंग के बाद एज मेंबर पे आ जाऊंगी. ठीक है, थैंक यू फॉर गिविंग द इनपुट. सो यू हैव क्लैरिफाइड योर एक्सपेक्टेशंस कि हम इस तरह से चलेंगे कि फर्स्ट 2 मिनट्स में ऐसे करेंगे, नेक्स्ट 3 मिनट्स में हम इस चीज को डिस्कस करेंगे. देन यू विल स्टार्ट आस्किंग वन बाय वन टू गिव देयर व्यूज. अब यहां पर बहुत जरूरी है, यहां बहुत जरूरी है कि आप सबको टाइम देते हैं फर्स्ट थिंग. और आप जो कई हर ग्रुप डिस्कशंस में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं करते. अब जो लीडर है वो न्यूट्रल है. लीडर न्यूट्रल है इसलिए वो जो क्वाइट रहते हैं, नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो उनको भी कहेगा. मान लो बाकी ग्रुप मेंबर्स ने बोल दिया तो उसने देखा कि मिस्टर ए स्टीश से उसने कुछ नहीं बोला है, तो आप कहोगे ओके लेट मी हियर फ्रॉम मिस्टर सतीश आल्सो, ही हैज नॉट येट मींस गिवन एनी आइडिया अबाउट द ग्रुप डिस्कशन. दैट शोज योर लीडरशिप क्वालिटी कि आप जो हर लोगों को आप साथ लेके चल रहे हैं. इसका कोई रिटन टेस्ट नहीं होता कि आप उसमें लिखे हाँ जी मैं सबको लेके चलूंगा. वो जो वहां पर आपकी ये क्वालिटी डिस्प्ले होगी when you do such type of things जो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं, if you take care of those things, फिर वो जो लीडरशिप क्वालिटी है या टीम बिल्डिंग की है या इवन कम्युनिकेशन स्किल्स है, दोस विल बी डिस्प्लेड इन योर एक्शंस. एंड दैट इज व्हाट इज बीइंग ऑब्जर्व्ड एंड असेस्ड बाय द पैनलिस्ट्स. सो बीइंग लीडर यू विल इनवाइट पीपल, इनवाइट अदर स्टूडेंट्स हु आर नॉट पार्टिसिपेटिंग एंड आर जस्ट लिसनिंग ओनली. देन बी ऑब्जेक्टिव. बी ऑब्जेक्टिव मीन्स कि मान लो आपका कोई फ्रेंड है, होता है अक्सर कि चलो मैं लीड कर रहा हूं,
चलो मैं इसकी हेल्प करते हैं, हम इसको ज्यादा क्वेश्चंस पूछ लेते हैं जिससे ये अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बता सकेगा और ये सिलेक्ट हो जाएगा. नो, यू आर नॉट टू डू दैट टाइप ऑफ थिंग. जो सीरियल के हिसाब से आता है उस तरह से उसका नाम ले. हाँ, दिस आई विल एग्री कि मान लो वो स्टूडेंट आपका फ्रेंड ही ज्यादा नहीं बोल पाता, देन डेफिनेटली कम आउट ऑफ इट. यू आर ऑब्जेक्टिव, कम आउट ऑफ इट एंड से ओके आई हैव नॉट येट हर्ड फ्रॉम दिस फेलो, सो लेट दिस पर्सन पार्टिसिपेट, प्रेजेंट हिज और हर व्यूज. अलाउ, मैं अभी क्वेश्चंस पे आऊंगी. मैंने इसीलिए आपसे क्वेश्चंस पहले पूछ लिए. मैं अगर आप चाहेंगे तो एक एक पोर्शन खत्म करके क्वेश्चंस पूछूंगी, अदरवाइज मैं आपको एंड में पूरा टाइम दे दूंगी. नाउ यू आर टू अलाउ वन पर्सन टू टॉक एट एनी टाइम. मैं आपको कुछ चीजें ये दिखाऊंगी अभी, एक ग्रुप डिस्कशन जिसमें कि कई लोग साथ में बोलना शुरू कर देते हैं. एट ए टाइम एक ही पर्सन को बोलना है. अब यहां पे लीडर का बात आती है. अगर तीन लोग इकट्ठे बोल रहे हैं, अब ये गलत कम्युनिकेशन स्किल्स है. जो पैनलिस्ट है उन्होंने तीनों को देख लिया कि ये एक दूसरे के लिए पेशेंस नहीं दिखा रहे हैं, इनकी लिसनिंग ठीक नहीं है. ये टीम में क्या काम करेंगे, इकट्ठे ही अपने व्यूज दिखाने जा रहे हैं, वो नहीं होना चाहिए. तो यहां पे लीडर को इंटरप्ट करना है, उसको कहना है कि ओके लेट मी आई विल लिसन टू ऑल ऑफ ऑल दी थ्री, बट लेट मी फर्स्ट लिसन टू दिस पर्सन. फिर आप एक एक करके उन तीनों ने जो इकट्ठे बोल रहे थे उन तीनों को आप अलग से टाइम देंगे. Do not allow side talking. आप ये भी देखेंगे बहुत बार कई टू कैंडिडेट्स कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, वो अपनी ओके टाइप की हाँ मैं ठीक कह रहा हूं, वो साथ वाले से बात करेंगे फिर अपना आइडिया प्रेजेंट करेंगे. तो इस तरह की जो साइड टॉकिंग है दैट इज नॉट गुड इन ग्रुप डिस्कशन. वो दोनों का एज लीडर भी आपका गलत करते हैं और जो साइड टॉकिंग करते हैं उनका भी, उनके तरफ से भी वो चीज ठीक नहीं होती है. लीड डोंट पुश. अब कई बार जो कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स दिए जाते हैं तो वहां पे जरूरी नहीं कि सब एक चीज से एग्री करें. अब मान लो लीडर का पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है, एज ए लीडर यू हैव ए टोटली डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू, और जो किसी कोई आइडिया देना चाहता है उसका बिल्कुल अलग है आपसे. आपने अपने व्यूज को फोर्सफुली कह के उसका जो विचार है उसको दबाना नहीं है. आप लीडर हो, रादर मैं कहूंगी जो डिस्कशन शुरू हुई थी कि आप किस तरह से जाएंगे, आई हैव सीन मेनी ग्रुप डिस्कशंस जहां पे जो लीड करने लगता है वो शुरू में ही कह देता है आई एम ऑफ दिस व्यू. दैट इज रॉन्ग थिंग. आपने लोगों का सुनना है. जब डिस्कशन खत्म हो जाती है तब आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दोगे और फिर उसको समराइज करोगे. और उसको समराइज करते वक्त भी आपने ये ध्यान रखना है कि आप अपना ही आइडिया बोलते ना चले जाए कि हाँ बस मैंने सोचा तो इट इज द राइट थिंग. देन यू आर नॉट ए गुड लीडर. सो यू आर टू लीड एंड डोंट पुश योर आइडियाज, अपने आइडियाज को किसी भी ग्रुप मेंबर पे, किसी भी डिस्कशन पे थोपना नहीं है. डोंट अलाउ ए पर्टिकुलरली वर्बल पर्सन टू मोनोपोलाइज ग्रुप डिस्कशन. अब देखो क्योंकि आपको सबको पता है, दो दस लोग, दस कैंडिडेट्स बैठे हैं, सबके मन में है कि मैं बोल लूं ज्यादा जिससे मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स हाईलाइट हो और मेरी सिलेक्शन हो जाए. ऐसे में आपके ग्रुप में जो कई, मैंने कहा था ना, क्वाइट पीपल भी हैं जो बिल्कुल नहीं पार्टिसिपेट करते, कई बहुत डोमिनेटिंग स्टूडेंट्स भी होंगे वहां पे, वो बार बार अपना व्यूज रखने चाहेंगे, तो ऐसे में सबको मौका नहीं मिलेगा. तो ग्रुप लीडर का यही है, अगर एक पर्सन दो तीन बार बोल लेता है देन यू कैन से कि ओके हमने आपको सुन लिया है, लेट मी गिव चांस टू अदर्स. दैट शोज योर लीडरशिप क्वालिटी. दैट इज हाउ शुड डिस्प्ले कि आप सबको साथ लेके चलने वालों में. स्पीक टू द होल ग्रुप लुकिंग एट ईच कैंडिडेट इन टर्न. जब आपने अपना व्यू बताना है देन इट्स नॉट कि आप अपने फ्रेंड को
देखकर ही बात करेंगे, नो, या किसी एक मेंबर को देख के बात करेंगे, नहीं। आपने अपना जो आपका जो आई कांटेक्ट है वो पूरा रोटेट करेगा, जितने ग्रुप मेंबर्स हैं उन सबको देखते हुए बोलेगी। देन एज ए लीडर जब आपको एक सिग्नल मिले, या वन थिंग इज कि आप खुद टाइम मैनेज करते हैं, कई बार पैनलिस्ट सिग्नल दे देते हैं, कई बार वो शुरू में बता देते हैं कि हम जब कहें अप तो अप कर देना है, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम यू विल समराइज द डिस्कशन। नाउ हाउ इट इज टू बी समराइज वो मैं बाद में आऊंगी, क्योंकि कई बार लीडरलेस ग्रुप बनेंगे, और जब लीडरलेस ग्रुप बन जाते हैं तो हो सकता है समराइज कोई मेंबर ही उसको कर रहा। सो वी विल डिस्कस हाउ वी आर गोइंग टू डू दैट। देन अदर एस्पेक्ट इज दैट यू आर नॉट ए लीडर, यू आर जस्ट ए मेंबर। नाउ व्हेन यू आर ए मेंबर तो फिर आप किस तरह से चलेंगे। अब इसमें भी आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है। से वर्क आउट वेरियस स्ट्रेटेजीज टू हेल्प यू एंटर द डिस्कशन। आपको कई बार अपने आप से तरीके ढूंढने होंगे कि आप कैसे ग्रुप डिस्कशन में एंटर करेंगे। मान लो आपका टॉपिक ऐसा है कि आपको कुछ भी नहीं आता, राइट? इन दैट केस बेस्ट इज यू लिसन टू अदर्स, दूसरों को सुन के फिर जो आप क्रिस्टलाइज करके कुछ अपने थॉट्स उसमें ऐड करके देन यू प्रेजेंट द थिंग्स। देन स्पीक फॉर ए पीरियड लॉन्ग इनफ फॉर यू टू बी एबल टू कम्युनिकेट योर व्यू पॉइंट। अगर आप ये कहते हैं मैं इससे सहमत हूं, मैं इससे सहमत नहीं हूं, इसको ग्रुप डिस्कशन में पार्टिसिपेट करना नहीं कहते हैं। आपको दो तीन सेंटेंसेस आप बोलेंगे तब आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स हाईलाइट होंगी। सो यू आर टू स्पीक फ्यू वर्ड्स, अ फ्यू सेंटेंसेस। सो हां, ना, एग्री, नहीं एग्री, दिस इज नॉट द मीन्स अ वे ऑफ पार्टिसिपेटिंग इन ग्रुप डिस्कशन। देन मेक श्योर दैट यू स्पीक एट लीस्ट 5 or 6 टाइम्स, कंट्रीब्यूटिंग मीनिंगफुली टुवर्ड्स डिस्कशन। अब ये जो चीज है 5 or 6 टाइम्स, ये कई और चीजों पर भी डिपेंड करता है। से इफ द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स इन द ग्रुप डिस्कशन आर 12 एंड GD इज ओनली फॉर 15 मिनट्स और 10 मिनट्स, then it may not happen. But say if the group discussion is for 20 to 25 minutes and number of candidates are 10, you may get time for 3-4 times. So it is a relative type of thing. But in any case, 2 ya 3 baar, chahe 10 minute ki ho, bolne ki koshish kare. Don't take the discussion personally. Kai baar aapka koi mitra, aapka koi friend ya koi aur group member, चाहे वो इंटेंशनली कहता है चाहे वो इंटेंशनली नहीं कहता है, पर वो कुछ ऐसी बात कह जाता है जो आपको पसंद नहीं है, ऐसे में आप क्या करते हो? आप एकदम ओवर रिएक्ट कर जाते हो, ये कैसे हो गया? दैट टाइप ऑफ थिंग गोज नेगेटिव टू द इंडिविजुअल। आई एम शोइंग दैट केस हियर। सरिता वाज ऑफेंडेड when one of the male participant in a group discussion made a statement on women generally being submissive while explaining his point of view. When Sarita finally got an opportunity to speak, instead of focusing on the topic, she vented her anger by accusing the other candidate for being a male chauvinist and went on to defend वुमेन इन जनरल। तो इसमें क्या किया है सरिता ने, क्योंकि एक मेल पार्टिसिपेंट ने वुमेन के अगेंस्ट बोल दिया कि वो सबमिसिव होती हैं, लाइक दैट, उसको वो आइडिया चीज अच्छी नहीं लगी। अब ये जो चीज है, आपने वहां पर अपना जो एंगर वहां नहीं डिस्प्ले करना, क्योंकि जब आप ग्रुप में काम करते हैं
आपके व्यूज किसी दूसरे से भिन्न हो सकते हैं, राइट? सो दैट इज नॉट द मींस वे टू रिएक्ट टू द थिंग्स. तो जब उसकी बारी आई, उसने क्या किया, उसने अपनी सारा गुस्सा निकाल दिया कि और टॉपिक भूल गए, पर उसने क्या कहा उसको लेकर वो बैठ गई. तो क्या किया है सरिता ने यहाँ पे, शी डेविएटेड फ्रॉम दिस सब्जेक्ट, ये उसके नेगेटिव में चला गया. फिर उसने क्या गलत किया, शी ट्रीटेड डिस्कशन एज ए फोरम टू एयर हर ओन व्यूज, और वो भी टॉपिक पे नहीं, वो भी इस चीज पे कि वुमेन आर नॉट लाइक दैट, तो टॉपिक पे छोड़ दिया और अपने विचार किसी और टॉपिक पे रखने शुरू कर दिए. सो शी लॉस्ट ऑब्जेक्टिविटी एंड मेड सर्टन पर्सनल अटैक्स विच आर नॉट एक्सेप्टेबल इन ए ग्रुप डिस्कशन. सो बी केयरफुल वेन यू आर इन ग्रुप डिस्कशन. So, in group discussion, even if you don't agree with a person, don't take the discussion personally. Stick to your points. You can politely say that, okay, I wish to say this thing about. Ignore that thing. Right? Because that is not the forum jahan pe aap apni personal dushmani nikalenge ya personal disagreements nikalne hain. Because उस एक पर्सन ने गलती की है, वो तो अपना नोटिस में आ गया कि उसने एक जनरल टॉपिक कुछ और था, उसने वुमेन पे जनरल कमेंट कर दिया, राइट? पर जब दूसरा पर्सन उस पे ओवर रिएक्ट करता है और पर्सनली ले जाता है बात को, तो वो दोनों के लिए नेगेटिव हो जाएगा. सो टेक केयर ऑफ दिस थिंग. डोंट टू मच डोमिनेट द डिस्कशन. जब आप किसी दूसरे को एज ए मेंबर, जब आप किसी दूसरे को बोलने का मौका ही नहीं देते, तो वो भी उतना ही गलत है. इस दैट शोज कि आप अच्छे टीम मेंबर नहीं हैं. आप कहते हैं बस मैं हूं. तो ये जो सिग्नल है, मैंने कहा ना कि कोई रिटन टेस्ट नहीं हो रहा है इस चीज का. ये सब कहां से पता चल रहा है? हाउ यू आर बिहेविंग इन दिस ग्रुप डिस्कशन. नॉलेज प्रेजेंट करना इज वन थिंग, पर जो आपके रिलेशनशिप्स हैं, आप रिएक्ट कैसे करते हैं, आप दूसरों को मौका ही नहीं देते, तो वो जो चीज है वो डिफरेंट तरह से रिफ्लेक्ट होती है. बी केयरफुल अबाउट इट. प्रेजेंट योर पॉइंट्स इन ए लॉजिकल ऑर्डर टू मेक देम इंटरेस्टिंग. मान लो आपको, आप समझते हैं कि आपके पास दो पॉइंट्स हैं, आप एकदम से दोनों पॉइंट्स इकट्ठे देना चाहते हैं, तो ऐसे मत बोले कि इकट्ठे बोल दिए. आप कहो, इन दिस टॉपिक रिगार्डिंग दिस आई हैव टू पॉइंट्स टू मेक, वन रिलेट्स टू दिस थिंग एंड इट इज दिस, एंड सेकंड इज लाइक दिस. इससे पता चलता है कि आप बहुत ऑर्गेनाइज्ड थिंकिंग के साथ अपना पॉइंट व्यू ऑफ व्यू बड़ी क्लियरली प्रेजेंट करते हो, एंड दैट इज व्हाट दे आर लुकिंग फॉर. बी अवेयर ऑफ योर बॉडी लैंग्वेज व्हेन यू आर स्पीकिंग. This is very important. मैं अभी चेयर यहां रख के आपको बॉडी लैंग्वेज का कुछ दिखाती हूँ, किस चीजों का आपको ध्यान रखना होगा. दीपिका, आप थोड़ा कैमरा यहाँ पे कर देंगे. अब जैसे आप ग्रुप डिस्कशन में बैठे हैं, तो ये पोस्टर जो है आपका ऐसे बैठे ये जो क्रॉस लेग्स है, दैट्स रॉन्ग. तो ये एक इनफॉर्मल वे ऑफ. अब कई हैं जो ऐसे ऐसे करते हैं, गलत है. कई लोग ऐसे ऐसे करते रहते हैं. आई विल शो यू सम सच पीपल आर डूइंग. सो ऑल दिस थिंग्स शुड नॉट बी राइट. देन ऐसे रहते हैं, अगेन दिस इज ए रॉन्ग वे ऑफ. सो आपको फिर बैठे कैसे, इट्स लाइक दिस कि आप क्लियर एक हाथ में रखते हैं. व्हेन यू आर टू एक्सप्लेन सर्टेन थिंग्स, तो आप जेस्टर्स में आएंगे. दोज जेस्टर्स आर एज पर योर व्हाट यू वांट टू से, व्हाट यू वांट टू एक्सप्रेस. वंस यू हैव सेट योर पॉइंट, देन यू कैन टेक इट.
So you are to observe these single simple things, and these you are to observe also when in the appearing in the interview also. Try to stick to the discussion topic. So don't deviate from the topic, right? That you have to see. Don't say you are wrong. आप देखो किसी से सहमत नहीं है और हर कैंडिडेट चाहता है मैं सिलेक्ट हो जाऊं, पर जब आप कह देते हो यू आर रॉन्ग, आई डोंट लाइक यूर आइडियाज, आई डिसएग्री विद यू, ये सब चीजें आपकी नेगेटिविटी पे जाती हैं। आप, मैं नहीं कहती कि आपका डिसएग्रीमेंट गलत है, नो नॉट एट ऑल, पॉइंट इज हाउ यू से। वो आपके रिलेशनशिप्स, इंटरपर्सनल रिलेशन पे भी जाता है, आपकी पॉजिटिव थिंकिंग पे भी जाता है, आपकी टीम पे भी रिफ्लेक्ट, टीम वर्क पे भी रिफ्लेक्ट करता है। यू आर टू से माई फ्रेंड सेड दिस थिंग बट आई हैव ए डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस एंड यू हैव द फुल राइट टू डिफर फ्रॉम द अदर इंडिविजुअल। आप ये नहीं कहें कि मैं इससे सहमत नहीं हूं, आप ये कहेंगे कि मेरे फ्रेंड ने जो कहा है, मेरा विचार इस मुद्दे पर भिन्न है, सो मैं ये कहना चाहूंगी। सो आपने क्या किया, आपने डिसएग्रीमेंट भी किया पर असर्टिव वे में, पॉजिटिव वे में, राइट। और आपकी लिसनिंग स्किल भी पता चली कि आपने उसको सुना है, राइट, स्टिल, और आपने असर्टिवली अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी बता दिया। दैट इज व्हाट इज रिक्वायर्ड इन द ग्रुप डिस्कशन। सो नेगेटिव जेस्टिकुलेशन मैंने अभी बता दी है, ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए हैं। पैर टांगे हिलाना, दिस गिव्स ए नेगेटिव इंप्रेशन। आराम से बैठ जाओ, दिस इज ए कैजुअल जेस्चर। तो मूवमेंट ऑफ हैंड्स किस तरह होना चाहिए, इट गोज लाइक दिस, राइट। सो हैव ए नीट क्लॉक एट द ओरिजिनल पोजिशन वंस यू हैव given your point of view. I will like to further show this thing in the election time. Okay. When the election was going on, कहाँ से? Points where he can use the. अच्छा volume zero करो. सो आप देखिए, ये पर्सन जब अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहा है, जेस्टर्स हैं, पर जेस्टर्स के आप साथ देखिए उसके हाथ में पेन है। सिटिंग नेक्स्ट टू द पर्सन, आप देखो वो हाथ से खेल रहा है, अगेन नॉट गुड। देन यू जस्ट सी, अब इस पर्सन ने किसी पॉइंट ऑफ व्यू को लिखा और उसको पढ़ रहा है, दैट इज ओके, नॉट बैड इन दैट। अब मैं इनके साथ वाले कैंडिडेट को देखो, जो पढ़ रहा है उसके साथ जो बैठे हैं, उसकी टांगे हिल रही हैं, वो टांगे हिला के बात कर देख रहा है, राइट। सो दैट इज रॉन्ग। इस पर्सन को आप देखिएगा, इसको ये अपनी टांगे ला रहे हैं, राइट। देन यू लुक टू दिस पर्सन, दिस पर्सन इज प्लेइंग विद द पेन इन द हैंड। सो जब आप ऐसा करते हैं तो इट इज नॉट गुड इन द, तो यू आर टू टेक केयर ऑफ सच थिंग्स इन द ग्रुप डिस्कशन। पीपीटी पे आ ही नहीं रहा। सो दीज आर सर्टन थिंग्स, सर्टन जेस्टर्स विच यू शुड नॉट शो। Then comes how you should dress up. They are come under artifacts. Artifacts are nothing but clothing. किस तरह के कपड़े पहन के जाने चाहिए? Now everywhere, whenever you dress yourself, it must go with the occasion. तो occasion जो है, that is very formal type of occasion. So you can't just dress up in any way. अब clothing लेनी है, artifacts में clothing आती है, jewelry आती है,
परफ्यूम वगैरह ये सब चीजें लिपस्टिक आई लैशेज ब्यूटी एड्स ऑल दीज थिंग्स शुड बी अवॉइडेड क्या शुड नॉट बी यूज्ड आई वुड से सो फर्स्ट आई कम टू हाउ द ड्रेसिंग शुड बी देयर इन केस ऑफ वुमेन गर्ल्स सूट साड़ी टॉप एंड ट्राउजर ये चलते हैं और ट्राउजर कह रही हूं जीन्स नहीं हेयर अगर बाल आपके बहुत लंबे हैं दैट गोज अप टू शोल्डर देन द शोल्डर लेंथ तो आपको उनको बांधना होगा ये नहीं कि बाल लंबे लंबे स्ट्रेट किए हुए खुले छोड़ के जा रहे हैं दैट इज नॉट गुड इन इंटरव्यूज एंड ग्रुप डिस्कशंस लिप कलरिंग डार्क लिपस्टिक नहीं एक्सेप्टेबल है ना ही नेल पॉलिश आजकल तो नीले हरे रंग की कई कलर्स की आ गई हैं तो वो सब ऐसे ओकेजंस के लिए चाहे वो ग्रुप डिस्कशन है या इंटरव्यूज हैं दोनों केसेस में ये दोनों चीजें एक्सेप्टेबल नहीं है लाइट कलर ऑफ लिप एंड नेल पॉलिश ये चीजें एक्सेप्टेबल हैं ब्राइट कलर्स नहीं है परफ्यूम कई गर्ल्स को बॉयज को शौक होता है परफ्यूम अप्लाई लगाने का भी उसकी भी लाइट एप्लीकेशन ये नहीं कि बहुत तीखी सी खुशबू छोड़ते हुए आप एंटर कर रहे हैं और डिस्कशन कर रहे हैं तो वो चीज ठीक नहीं है देन स्पोर्ट शूज अगर आप लोगों ने नोट किया हो जो मैंने थोड़ा सा क्लिप दिखाया था उसमें एक जो फर्स्ट पर्सन जो बोल रहा था जिसने फर्स्ट में बोलना शुरू किया उसके साथ वाले इंडिविजुअल ने स्पोर्ट्स शूज पहने हुए थे तो स्पोर्ट्स शूज भी इस ओकेजन में नहीं पहने जाते ना ही पेंसिल हील्स जिससे आपका बैलेंस ही बिगड़ जाता है वो सब नहीं पहनना है देन बी कंजर्वेटिव विद ज्वेलरी आजकल तो मैं बॉयज पे भी आऊंगी आजकल बॉयज भी बहुत पहन रहे हैं तो गर्ल्स के लिए भी है कि ज्वेलरी कम से कम हो राइट और आपने बड़े बड़े कान में डेंगलर से पहने हुए वो सब एक्सेप्टेबल नहीं है इन ग्रुप डिस्कशंस देन आई कम टू मेन नाउ प्रेफरेबली दे वियर लॉन्ग स्लीव शर्ट व्हाइट कलर और पेस्टल शेड्स मींस लाइट लाइट ब्लू लाइट येलो लाइट पिंक ऑल लाइट कलर्स विल डू पेस्टल कलर्स पहन सकते हैं या व्हाइट कलर अब कई बच्चों को आदत होती है वो शर्ट को स्लीव्स को आधी पूरी बाजू की पहन के आधी बना देते हैं उसको रोल कर देते हैं रोल नहीं करना स्लीव्स को आजकल मैंने देखा है कई बच्चों को आदत है वो शर्ट टक इन नहीं करते हैं वो भी ठीक नहीं है नेवर वियर ए शॉर्ट स्लीव शर्ट बिल्कुल नहीं पहननी है जैसे मैंने गर्ल्स के केस में कहा था बॉयज ने भी ट्राउजर्स पहनने हैं ना कि जीन्स दे शुड टेक केयर टाई ऑप्शनल है अगर आप कंफर्टेबल है यू कैन डू इट अब आता है हेयर स्टाइल आजकल तो इतने स्टाइल बॉयज के भी आ गए हैं दैट रियली अगर आप बड़े अजीब अजीब से स्टाइल जो फिल्म स्टार्स के होते हैं वो करके जाएंगे तो कंपनी को आप ये इंप्रेशन दे रहे हैं कि आप आधा टाइम तो अपने बाल ही बनाते रह जाएंगे सो डोंट गिव दैट टाइप ऑफ इंप्रेशन थ्रू योर ड्रेसिंग कि आपका नेगेटिव इंप्रेशन हो जाए डोंट गिव दिस टाइप ऑफ थिंग देन डू नॉट वियर स्पोर्ट्स शूज एज आई सेड इन द केस ऑफ गर्ल्स आल्सो वियर मिनिमम ज्वेलरी वॉच एंड वेडिंग रिंग वो ऑफकोर्स अभी आपको शायद जरूरत नहीं पड़ी होगी तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ वॉच ही रह जाती है वेडिंग रिंग तो अगर आप जब प्रमोशंस पे जाएंगे तब शायद उसकी होगी तो ये जो चीज पॉइंट इज कि मिनिमम ज्वेलरी ये जो आजकल लड़कों में फैशन है कि एक कान में बालियां डाली होती हैं तो वो सब चीजें नहीं होनी चाहिए देन सबसे जरूरी आगे आ जाता है बी ऑन टाइम टू जीडी कई बार होता है जैसे मान लो सुबह रिटर्न टेस्ट हो गया उसके बाद दे गिव यू द टाइम कि हाँ 11 बजे 12 बजे जीडी शुरू होनी है और आप जनाब आराम से चाय पी के पहुंच रहे हैं लेट दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल इन ग्रुप डिस्कशंस टर्न ऑफ सेल फोन प्रायर टू जीडी ग्रुप डिस्कशन से पहले अपना सेल फोन बंद कर दें अदरवाइज यू आर श्योर टू बी रिजेक्टेड यू आर श्योर टू बी रिजेक्टेड सो कई लोग एक बच्चा था उसने
फोन अपनी तरफ से सोचा कि चलो वाइब्रेशन पे कर देते हैं, म्यूट पे कर देते हैं, और वो करना भूल गया और लेके चला गया. इट रैंग एंड ही वाज रिजेक्टेड. सो इन चीजों का आपको ध्यान रखना होगा. देन मेंटेन गुड आई कॉन्टेक्ट विद मेंबर्स ऑफ जीडी. दिस आई हैव ऑलरेडी सेड बट आई एम अगेन सेइंग बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. देर आर सर्टन टिप्स रिगार्डिंग इनिशिएशन टेक्निक्स कि आप शुरू कैसे करते हैं ग्रुप डिस्कशन, बॉडी ऑफ द ग्रुप डिस्कशन में आप कैसे पार्टिसिपेट करते हैं, और ग्रुप डिस्कशन को आप समराइज कैसे करते हैं, कंक्लूड कैसे करते हैं. तो पहले मैं आऊंगी कुछ इनिशिएशन टेक्निक्स हैं. नाउ व्हेन यू इनिशिएट ग्रुप डिस्कशन यू ग्रैब अपॉर्चुनिटी टू स्पीक एंड हैव अटेंशन ऑफ द एग्जामिनर पैनलिस्ट एज वेल एज फेलो कैंडिडेट्स. तो बहुत अच्छा है अगर आप ग्रुप को आप अपने आप में कॉन्फिडेंस है कि ओके यू कैन इनिशिएट द ग्रुप डिस्कशन. दैट्स अ गुड थिंग इफ यू मेक ए फेवरेबल बिकॉज इट्स गोइंग टू गिव यू ए फर्स्ट इंप्रेशन. फर्स्ट फेवरेबल इंप्रेशन होगा अगर आप बहुत अच्छे से अपनी ग्रुप डिस्कशन में आप चाहे लीडर ना भी हों, आपको लगता है कि लीडर नहीं बनेंगे, इवन देन यू कैन कम आउट विद दैट. सो वाट, जरूरी नहीं कि सिर्फ लीडर ही सिलेक्ट होने हैं. आप लोगों को लगता है कि नहीं कोई नहीं आ रहा आगे, तो चलो मैं शुरू कर देती हूँ, तो आप शुरू कर सकते हैं उस चीज को. दिस गिव्स ए फेवरेबल फर्स्ट इंप्रेशन. बट अगर वो आप शुरू करके यू स्टार्ट स्टैमरिंग, आप रॉन्ग फैक्ट्स एंड फिगर्स दे देते हैं, देन इट गोज अगेंस्ट यू, इट बिकम्स डैमेजिंग फॉर यू. Now, if you initiate the discussion impeccably, but don't speak much after that. एक बार शुरू करके शांत होकर बैठ जाते हैं, चलो मैंने तो काम कर दिया, मैं तो बोल ही ली हूं, then it goes a gives wrong impression on your part. तो अगर आप ठीक शुरू करते हैं और बीच में बोलते रहते हैं, it's very good thing, that goes in favor of you. पर अगर आप शुरू करते वक्त ही आप डगमगा जाते हैं, wrong facts दे देते हैं, तो इट गोज इट बिकम्स डैमेजिंग फॉर यू. और अगर आप शुरू करके फिर चुप हो जाते हैं, सारे ग्रुप डिस्कशन में 10-15 मिनट चुप ही रहते हैं, तो जो आपने एक फर्स्ट इंप्रेशन बनाया था वो उसका इंपैक्ट खत्म हो जाएगा. सो इनिशिएट ओनली इफ यू हैव दैट टाइप ऑफ नॉलेज टू इनिशिएट द टॉपिक. देन ड्यूरिंग बॉडी ऑफ द ग्रुप डिस्कशन, अब बॉडी ऑफ द ग्रुप डिस्कशन में आप कोट्स दे सकते हैं. देर आर नंबर ऑफ वेज टू मीन्स गिव योर व्यूज. कोई क्वेश्चन रेज कर सकते हैं, कोई फैक्ट्स दे सकते हैं. फैक्ट्स फिगर्स अगर आपको याद हैं, आपको अगर किसी उस टॉपिक के रिलेटेड कोई स्टेटिस्टिक्स का पता है, होनी ठीक चाहिए, तो वो भी आप दे सकते हैं. आप कोई शॉर्ट स्टोरी शेयर कर सकते हैं. सो देर आर नंबर ऑफ वेज. कोई स्टेटमेंट दे सकते हैं जनरल किसी डिस्कशन टॉपिक के बारे में. आप कुछ भी कर सकते हैं. मैं से ये पहला इंस्टांस कोर्ट का एग्जांपल लेके चलती हूँ. से आपका जीडी का टॉपिक है कस्टमर इज किंग, राइट? तो इफ यू रिमेम्बर द कोर्ट रिगार्डिंग दिस, कोर्ट है, दिस इज गिवन बाय सैम वाल्टन्स. ही इज द फाउंडर ऑफ दिस वॉलमार्ट. आई थिंक कई लोगों ने इस स्टोर का नाम सुना होगा. ही सेड देयर इज ओनली वन बॉस, the customer, and he can fire everybody in the company from the chairman on down simply by spending his money somewhere else. ki kehte hai na customer king hai, kyunki agar usne investment aapki product mein band kar di to company kahin nahi hai. so aapne jo ek person ki agar aapko quote kisi bhi us topic pe maan lo kaam discussion aa jati hai, और यू रिमेंबर सम कोट सम डेफिनेशन सम स्टेटमेंट रिगार्डिंग दैट, तो आप अपने पॉइंट को स्ट्रेंथन करने के लिए, फिर हमने कहा था ना कि जब आपने बोलना है तो कुछ लाइंस होनी चाहिए हैं, तो अगर इस तरह का आपके पास डाटा हो इन एनी ऑफ दीज फॉर्म्स, तो आप जब बोलेंगे तो आपको बोलने के लिए कुछ अच्छी कुछ ज्यादा सेंटेंसेस मिल जाएंगे, जिससे आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी दे सकेंगे और आप कैसे कम्युनिकेशन, आपकी कैसी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, आप उसको भी डिस्प्ले कर सकेंगे. देन कम्स द लास्ट पार्ट ऑफ इट, समराइजिंग एंड और कंक्लूजन. जनरली
जीडीज में कंक्लूजन्स नहीं होते हैं. क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि कई जनरली कुछ लोग अगेंस्ट चले जाते हैं. इट विल ऑफ कोर्स डिपेंड ऑन द टॉपिक आल्सो. कुछ लोग फेवर में चले जाते हैं. जहां पे ऐसा हो जाता है तो आप समराइज कर सकते हो, कंक्लूड नहीं कर सकते हो चीज को. तो यू हैव टू सी वेयर द थिंग्स आर गोइंग एंड व्हाट टाइप ऑफ टॉपिक इज देयर. पर हर एक चीज समरी तो देनी ही होती है. अब किस तरह बनानी है, आपको कुछ चीजें समराइज करते वक्त अवॉइड करनी है. समराइज का मतलब है ग्रुप डिस्कशन खत्म हो रही है और आप उस वक्त नए मुद्दे ले आए कि ओहो हम ये भी डिस्कस कर सकते थे, ओहो ये तो हमने डिस्कस ही नहीं किया. दैट इज ए रॉन्ग थिंग. तो आप सारी ग्रुप डिस्कशन में सोए रहे थे, दैट्स रॉन्ग. स्टेटिंग ओनली योर व्यू पॉइंट्स. जनरली समराइज कौन कर रहा है? लीडर कर रहा है. और लीडर अगर सिर्फ अपने पॉइंट ऑफ व्यूज देके कह दे बस ठीक है, तो इट डज नॉट रिफ्लेक्ट राइट टाइप ऑफ लीडरशिप स्किल ऑफ दैट पर्सन. सो यू हैव टू टेक केयर ऑफ दिस. देन dwelling only on one aspect of GD, जो आपको अच्छी लगी उसी को. आपको मान लो किसी का कोई आइडिया पसंद आ गया तो आप उसी को ही समराइज करते वक्त हाईलाइट करते चले जाते हैं. That too is a wrong thing. Then you are to keep it brief and concise. 15 मिनट की डिस्कशन में अगर आप 5 मिनट समराइज में लगाते हैं तो वो गलत है. आप your summarization time should go with the total time of the group discussion. ये 2-3 मिनट में से ज्यादा नहीं होनी चाहिए. Incorporate all important points that came out during group discussion. अब कई चीजों से आप सहमत नहीं होंगे, पर आपको समराइज करते वक्त वो सब चीजें बतानी होंगी उसमें. Whether you agree or not agree, you can say that my one group of people were of this view and another were of this view, so we can finally conclude that type of thing. अगर एक ही कंक्लूजन निकलता है फिर तो बहुत ही आसान है, राइट? So it depends. You have to see as a leader. मैंने कहा था अगर leaderless group बन जाता है तो कोई member भी उसको summarize कर सकता है. अगर as a member आप summarize करने पे चले जाते हैं, it's good thing. पर आपको फिर जो 2-3 चीजें मैंने लिखा है कि avoid करनी है, that has to be avoided by the person who is summarizing. So nature of group discussion can be, there may be evergreen topics. अब किसी ने कहा था कि नॉलेज रखनी चाहिए. जो है एवरग्रीन टॉपिक्स इस तरह के होते हैं जो हर वक्त डिस्कशन का मुद्दा बने रहते हैं, राइट? जैसे कोई प्राइवेटाइजेशन हो गई, या आप तो सोचते हो सोशल इवल्स हैं कई. तो ये जो टॉपिक्स हैं ये हर वक्त मीन्स डिस्कशन के मुद्दा बने रहते हैं. पर जरूरी नहीं कि वो टॉपिक्स आए. हो सकता है ग्रुप डिस्कशन कोई करंट टॉपिक्स पे आ जाए, जो रिसेंटली आपकी ये सिलेक्शन प्रोसीजर से पहले ही वो टॉपिक्स मीन्स डिस्कशन के लिए आए हों. जैसे कि ग्रीन इंडिया, डिजिटल इंडिया, आप इस तरह के जो टॉपिक्स हैं वो बिल्कुल करंट टॉपिक्स हैं. डिमोनेटाइजेशन, तो इस तरह का कुछ भी वो करंट टॉपिक्स लेके आपको डिस्कशन टॉपिक दे सकते हैं. फिर होता है जिनके लिए कोई नॉलेज का आप नहीं देख सकते हो, दे आर दी एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक्स. जैसे मैं कहूं 1+1=11, अब आपके मन में खड़केगा कि 1+1=11 कैसे है. तो ये इस तरह के कई बार एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक्स भी डिस्कशन के लिए दिए जाते हैं. सो यू आर टू मीन्स एवरग्रीन और करंट टॉपिक्स के लिए अगर आप अपने स्पेशली जब फाइनल ईयर में आ जाते हैं, यू शुड मीन्स वॉच टीवी न्यूज चैनल्स अपने देखो, न्यूज पेपर देखो. वो देखते आप कुछ करते रहेंगे तो आपको एक डेटाबेस सा आपका बन जाएगा फॉर प्रिपेयरिंग फॉर वेरियस ग्रुप डिस्कशन. सो दिस वॉज फ्रॉम माई साइड. नाउ आई वुड लाइक टू हैव क्वेश्चन फ्रॉम यू.